हेलो क्लास सेवन, दिस इज़ द सेकेंड पार्ट ऑफ योर चैप्टर चिलिंग एट द नॉर्थ पोल एंड नाउ विल स्टार्ट फ्रॉम द लास्ट पैराग्राफ दैट इज़ गिवन ऑन पेज नंबर 19. सो द ऑथर ही वॉज सेइंग लाइक देर आर सम लीगली परमिसिबल प्लेसेज दैट ही कैन गो टू. सो टिल दैट वी हैव डन इन द लास्ट वीडियो. ओके, सो नाउ वॉट ही सेज दैट एज वी हैव रीच्ड northern side, north pole side, so they have encountered tons of flat floating ice. So there is an image given here above, you can see here. So you can see some flat ice that is floating. So that is what he is saying, that अभी जहाँ तक पहुँचे हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा टन्स ऑफ फ्लैट फ्लोटिंग आइस उन्हें दिख चुका है. एंड इट वॉज ओनली द डे 8 ऑफ देयर एक्सपीडिशन एंड दैट दे हैव सीन वंडरफुल आइस एंड स्नो. दैट सीन इज वेरी अमेजिंग टू सी दैट आइस एंड स्नो. देन ही सेड दैट दे हैव रीच्ड लैटिट्यूड 80 डिग्री. अभी इसके पहले तक 90 डिग्री नॉर्थ पहुँच चुके थे. Now they have reached latitude 80 degree and it was too cold, like very severe cold temperature, and the temperature was minus 32 degrees. Can you imagine minus 32 degrees? And they were on a small zodiac. Zodiac is what? It is an inflatable boat. Inflatable, why they need an inflatable? ऐसा नहीं हो कि ये जो स्नो या ये सब शार्प एजेस है उनकी वजह से वो फ्लैट हो जाए या फिर फट जाए and they could get drawn. So ऐसा कुछ नहीं है. So ऐसा नहीं था कि सिर्फ उन्हें ये temperature ही encounter करना था. They also have to go through that equally strong winds and that wind were blowing at 120 km/h. 120 km/h की स्पीड पे वो विंड ब्लो कर रही थी. इतने ज़्यादा स्पीड को भी उन्हें एनकाउंटर करना था. सो दे वर सेइंग दैट दिस एक्सपेडिशन इज मोर ग्रूलिंग देन द वन टू एंटार्क्टिका. एंड वाई इज़ दैट सो? वाई? बिकॉज इन बिटवीन ऑल दीज ग्लेशियल वॉक, ये जो ग्लेशियल के ऊपर वॉक करना था, एवरी डे दे वुड गेट एटलीस्ट 3 to 4 hour लेक्चर्स ऑन the subjects like arctic birds, polar bears and the whales you would find in the arctic ocean. So yahan pe hum unhe lectures bhi mil rahe the, arctic birds, polar bears, whales, ye sab un wild animals ke bare mein jo ki arctic region mein hote hain. Then what they saw? They saw a blue whale, and you know that blue whale is considered the biggest animal on the planet. And then they saw humpback whales beside the beluga. Humpback whale is a species of whale जिसके पीछे hump होता है back पे. And they also saw beluga. Beluga is another name for white whale. Okay, they also saw squirrel. Squirrel is actually predatory gull like bird. It's a kind of bird that you can find here in Arctic region. And they are actually called the most intelligent bird of all known there. And there were so many wildlife that were there, and they have actually seen also these many wonderful wildlife. So on these expedition there is no sleep, like they can't sleep in this expedition, and there were two reasons for that. Okay, so there were two reasons why they can't sleep in this expedition. First of all, there is no nightfall, okay? And the second one is that sighting could happen anytime. किसी भी time कुछ ऐसा view आ सकता है जो देखना रहेगा. And when you have to see something, you have to get down of that boat. Boat से उतरना पड़ेगा. And boat से उतरना है, so for that you have to wear, you need 10 minutes at least to wear those 5-layer clothing and boots and everything. You need to wear everything because you are getting out of your boat. सो बोट के बाहर उतर के जाओगे तो ठंड और ज़्यादा लगेगी. एंड यू नीड टू वेयर योर स्पेशल बूट्स एंड ऑल सो दैट यू कैन वॉक प्रॉपरली ऑन दैट फ्लोटिंग आइस. ओके, एंड
वंस व्हाट हैपेंड, एक बार क्या हुआ, एक मॉर्निंग में 2 बज रहा था एंड दे स्पॉटेड अ पोला बेयर. एक पोला बेयर इज़ ऑल्सो अ वेरी ब्यूटिफुल एनिमल टू सी एंड फॉर देम टू सी देम स्पॉट देम वॉज अ वेरी न्यू एक्सपीरियंस. सो दे डजेंट वॉन्ट इट टू बी मिस्ड. सो दैट इज़ वाई ही इज स्पेशली मैंशनिंग दिस पर्टिकुलर स्पॉटिंग ऑफ दिस पोला बेयर. सो जब उस पोला बेयर के पास में उसके नेचुरल हैबिटेट में जाने लगे तो ही फेल्ट दैट इट्स अ ट्रूली न्यू एक्सपीरियंस एंड दैट वॉज मैजिक फॉर देम. एक मैजिकल एक्सपीरियंस था उन लोगों के लिए, क्योंकि कैन यू इमेजिन दैट टेम्परेचर -32 degrees एंड इट कैन इवन गो बिलो दैट एंड देर इज़ एन एनिमल हु इज़ सर्वाइविंग देयर. सो इट्स अ मैजिक समथिंग फॉर इट. एंड देवर इन द मिडल ऑफ द ओशन दैट वॉज फ्रीजिंग टू दैट. इतना ठंडा पानी था कि अगर सपोज उस पर कोई गिर जाए सो ही कुड इवन डाई बिकॉज ऑफ दैट फ्रीजिंग टेम्परेचर. देन वॉट दे सॉ, दे वॉच्ड अ पोला बेयर सिटिंग फॉर एन आवर एंड दे वेंट अवे एंड दैट पोला बेयर दैट वेंट अवे इवेंचुअली आफ्टर सम टाइम ही वेंट ऑफ. Then what they saw, they also saw a bearded seal. It was a seal having some beard and that was lazing on another piece of flat ice. Ek aur flat ice tha, uske upar pe that seal was there. And then they spent 4 days in that region, in that very cold and very fires weather. The weather was very harsh, it was too cold, it was freezing. Even the water was freezing. In that condition, they spent their last 4 days, and there were glacial walks galore. They were walking on the glaciers in great number. Why they were walking? वो इसलिए चल रहे थे ज़्यादा, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा वाइल्ड लाइफ या ज़्यादा से ज़्यादा ऐसी चीज़ें देख सके जो कि यूजुअली पॉसिबल नहीं होता है. एंड व्हाट दे सॉ, दे हैव सीन अ रेनडियर. यू नो व्हाट्स एन रेनडियर? रेनडियर इज़ दैट एनिमल विच यू कैन सी विद सेंटा क्लॉज. सेंटा क्लॉज के जो गाड़ी चलाता है दैट इज़ कॉल्ड रेनडियर. एंड यू कैन, वेन एवर यू सी अ सेंटा क्लॉज पिक्चर विद that cart yard and all, you can always find reindeer. So that also they could see. That is why they were walking on the ice for most of the time. इसीलिए चल रहे थे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वो इस तरीके के कोई ना कोई जानवर देख सके. Then he said that he came with an experience that he can never do full justice in words. ऐसा एक्सपीरियंस है ये पूरा, जो भी कुछ उसने इतने दिन का एक्सपीडिशन था, कि वो अपने फुल जस्टिस नहीं कर सकता अगर वो वर्ड्स में भी लिख दे. यू हैव टू गो देयर एंड यू हैव टू विजुअली सी इट, ओनली देन यू कैन एक्सपीरियंस ऑल दो थिंग. वर्ड्स में उसे बयान नहीं किया जा सकता है. ओके, सो इन द लाइफ वी लीड, जो हम लाइफ जी रहे हैं, हम भूल चुके हैं कि लाइक वी हैव फॉरगॉटन ऑल दो थिंग दैट वी शुड रिस्पेक्ट. लाइक नेचर इज़ फुल ऑफ सरप्राइजेस एंड इट्स फुल ऑफ एलिगेंस, बट हम क्या है, हम बिजी हैं अपनी लाइफ में और जो एक्चुअली ये सारी मैजिकल व्यूज़ है ये सब कुछ हम नहीं देख पा रहे हैं. ठीक है, सो दिस ऑथर सेज इन द लास्ट दैट फॉर हिम दिस एक्सपीडिशन, दिस आर्टिक रीजन एक्सपीडिशन वॉज नॉट जस्ट एन एक्सपीडिशन. वो सिर्फ एक ट्रिप नहीं था, वो एक घूमने के लिए नहीं था. एक्चुअली इट वॉज अ बिगिनिंग ऑफ हिज अनदर लाइफ. ये एक बिगिनिंग है उसकी अनदर लाइफ की. अनदर लाइफ की बिगिनिंग इसलिए है क्योंकि अब वो चीज़ों को अलग तरीके से देख सकता है. उसने हार्श वेदर में उतनी कठिनाइयों के साथ जब वो वहाँ सर्वाइव किया, सो ही कुड एक्चुअली फील कि वॉट इज़ एक्चुअली नेसेसरी इन आर लाइफ. ओके, सो दैट इज़ वाई ही इज़ सेइंग दैट इट इज़ नाउ द न्यू बिगनिंग ऑफ हिज अनदर लाइफ. एंड वो चीज़ जो हमें यूजुअली हम इग्नोर कर देते हैं, एक्चुअली वही हमारी एक्चुअल लाइफ है. लाइक छोटी छोटी चीज़ों में यू शुड सी एवरीथिंग. लाइक इन छोटी छोटी चीज़ों में हमें हर चीज़ खुशियाँ देखनी चाहिए. ऐसा नहीं कि जो छोटी चीज़ें हमें उन्हें इग्नोर करनी चाहिए. वी शुड लिव आर
एवरी मोमेंट इन एवरी विथ फुल हैप्पीनेस. दिस इज़ वॉट ही इज़ सेइंग कि एक एक मोमेंट कीमती है एंड वी शुड लिव आर लाइफ विद फुलेस्ट बिकॉज वी नेवर नो वेन इट कैन एंड. सो दिस इज़ वॉट इज़ देयर इन द समरी ऑफ दिस चैप्टर. एंड दिस चैप्टर इज़ ऑल्सो वेरी ईजी येट अ न्यू एक्सपीरियंस इज़ there in this chapter. You can learn different wildlife, different experience, all those things is being described in this chapter. So what you can do, you can read this chapter if you have your books and learn all those words meaning. There are certain word meaning given here and you can just go through the question and answer once. These questions you can see there, these orals ones are very easy and tick the correct options also you can do. Rest we will do when you all will come back to school. Okay, so don't worry and stay safe, stay at home. Till then, take care, bye bye.